अगर आपको भी आरसीएम बिजनेस के किसी प्रोडक्ट से कोई फ़ायदा हुआ है, किसी की कोई बीमारी ठीक हुई है, तो हमें कॉल करके बता सकते हैं। हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है 7610796972। तो चलिए फिलहाल इस वीडियो को शुरू करते हैं। हेलो। हाँ बोलिए। जी, आपका नाम क्या है? शोभा मंडल। अच्छा, आप कहाँ रहते हैं? मालदा डिस्ट्रिक्ट रतुआ सरजापुर। सर, कहाँ पे रहते हैं, आपको पता है क्या? जी सर, वो मालदा डिस्ट्रिक्ट वेस्ट बंगाल, मालदा डिस्ट्रिक्ट सुरजापुर है। अच्छा, ठीक है। तो मैं ऑडियंस को बता दूं कि हमारे साथ फोन पर दो मेहमान मौजूद हैं। एक तो सीनियर अपलाइन है जिन्होंने अपने डाउनलाइन को इस्तेमाल करने की सलाह दी थी। सर, आपका भी नाम बता दीजिए। मेरा कृष्णा मंडल सर। कृष्णा मंडल। आप भी वेस्ट बंगाल में ही रहते हैं? जी जी जी। अच्छा, ठीक है। तो क्या आपने उन्हें इस्तेमाल कराया था? क्या प्रॉब्लम था? तो सर उसको 2-4 दिन से उसको खांसी और सर्दी बहुत लग रहा था। अच्छा। उसको कोई दवाई काम नहीं कर रहा था। हम उसको तुलसी ड्रॉप के बारे में बताए हैं। वो पीसी जाके तुलसी ड्रॉप लेने के बाद में उसको आराम हो चुका है, अभी बिल्कुल ठीक ठाक है। अच्छा। हेलो शोभा मैम, आप सुन रही हैं क्या? हाँ सुनते हैं। अच्छा, सर ने बताया आपको कुछ सर्दी खांसी की तकलीफ थी क्या? अभी नहीं है कोनो सर्दी खांसी, सब अच्छा हो गया। आपको सर्दी खांसी की तकलीफ थी? हाँ तो किस तरह का, थोड़ा बहुत था कि ज्यादा था? ज्यादा था। तो आपने कुछ बाहर से दवा लिया था कि जो आरसीएम का दवा आता है वही आपने लिया था? आरसीएम के दवा ली। क्या इस्तेमाल किया था आपने? तुलसी ड्रॉप। तुलसी ड्रॉप। अच्छा, ठीक है, तुलसी ड्रॉप लिया था आपने। हाँ तो कैसा रहा जब आपने तुलसी ड्रॉप इस्तेमाल किया, तो इसका कैसा असर देखने को मिला, थोड़ा सा बताएंगे आप? शोभा मैम, आप समझ पा रही हैं मैंने क्या पूछा आपसे? हाँ। जी, थोड़ा सा बताएंगे किस तरह से फायदा मिला आपको तुलसी ड्रॉप से? आपका तबीयत वगैरह ठीक हुआ? जो सर्दी खांसी की जो प्रॉब्लम थी, आपको ठीक हुआ? हाँ ठीक हो गया। कितना समय लगा था इसका असर देखने में? 3 रोज। अच्छा, 3 रोज। 3 रोज में आपकी जो सर्दी खांसी थी वो कंट्रोल हो गया था, ठीक हो गया था? हाँ ठीक हो गया। अच्छा, आप प्लीज बताएं किस तरह से लेते थे इसको? गरम चाय में, गरम पानी में। अच्छा, या तो गरम चाय या गरम पानी करके। हाँ। कितने ड्रॉप लेते थे, कितने बूंद डालते थे पानी में? या 4 से 5 हो जाए। अच्छा, 4 या 5 बूंदे डालते थे आप इसके। और दिन भर में कितने बार लेते थे? 3 बार। 3 बार। हाँ। तो सुबह दोपहर शाम, ये 3 बार आप लेते थे और 3 दिन में आपका सर्दी खांसी ठीक हुआ है? हाँ। तुलसी ड्रॉप के अलावा और कुछ लेते थे आप? नहीं। अच्छा, सिर्फ तुलसी ड्रॉप से आपकी सर्दी खांसी 3 दिन में ठीक हुई है? चलिए, ठीक है। सर, आप सुन रहे हैं? जी सर बिल्कुल। तो सर, आप लोग एक ही शहर में रहते हैं? जी सर, एक ही शहर पे एक ही डिस्ट्रिक्ट में रहते हैं। तो ये आपकी टीम से हैं और आपने इन्हें सलाह दिया था तुलसी ड्रॉप के जी लिए? जी बिल्कुल। हाँ जी बिल्कुल। चलिए, बहुत बढ़िया सर। आपकी वजह से उनकी जो प्रॉब्लम थी ठीक हुई है। आपने काफी अच्छा सलाह दिया था उनको। और इस तरह से लोगों की जो परेशानियां हैं, तकलीफें, बीमारियां हैं, उनको दूर करते रहिए। और कुछ जानकारी साझा करना चाहते हैं सर? जी सर, अभी तो बिल्कुल नहीं। ठीक है, ठीक है। तो आप दोनों मेहमानों का आरसीएम न्यूज चैनल के साथ में बने रहने के लिए धन्यवाद। और जितने भी ऑडियंस अभी सुन रहे हैं, आप सबको भी थैंक यू सो मच कि आप इतना समय तक हमारे साथ में बने रहे। और थैंक यू सो मच टू ऑल ऑफ यू। बाकी अपडेट और न्यूज के लिए बने रहिए चैनल के साथ में। थैंक यू सो मच। जय आरसीएम।